क्या आप मुझे बता सकते हो कि ऐसा कौन सा अनोखा जानवर है जो कभी बुढ़ा ही नहीं होता और ना ही बुढ़ापे से मरता है, और आप उस जानवर को अच्छे से जानते हो, लेकिन वो जानवर इसलिए बुढ़ा नहीं होता क्योंकि वो हमेशा बढ़ता रहता है, उसकी ग्रोथ नहीं रुकती, ताकत भी बढ़ती रहती है, हमारी तरह नहीं जो 70 साल में मुरझा जाए, हाथ पैरों में दर्द, ना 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 ना, वो तो दिन पे दिन बाप बनता जाता है। इम्यून सिस्टम भी तगड़ा रहता है, इंटरनल ऑर्गन भी मस्त काम करते हैं, मतलब जवानी खत्म ही नहीं होती मरते दम तक, लेकिन मौत फिर भी पीछा नहीं छोड़ती, क्योंकि जिंदगी और मौत उसके काबू में है जिसे कभी मौत नहीं आएगी। इसीलिए मेरे सब्सक्राइबर्स, मरने से डरना नहीं, क्योंकि उस जानवर की ऐसी अनोखी जिंदगी हमें चिल्लाकर बता रही है कि बुढ़ापे से मौत नहीं आती। वो तो हक है मेरी जान। एनीवेज, वो